ये फोर्ड फिएस्टा का वाइपर का है जो सटक गया है यहाँ से, आपको दिखता होगा, निकल चुका है। अभी हम इसे पूरा साफ़ करेंगे, जो जो ये ग्रीस डालेंगे इसमें जितना हो सके, फ्री करेंगे पूरा। मोटर इसका ऐसे, मोटर चल रही थी पर इसमें से वाइपर चल रहे थे नहीं, क्योंकि मेन ही सटक गया इसमें से, वैसे मोटर हिल रहा था। अभी हम इसको ग्रीस मार के पूरा कर देंगे। चलिए।